Friends, how are you? I hope you will be safe at your home and taking precautions also. Yesterday, my dear student, I made you understand about the chapter Who Did Patrick's Homework. I have given you already the summary of the chapter. I hope you have done your work nicely and you understand the theme of the chapter. Yes. So today, without wasting our much time, we start to do the word meaning of this chapter, Who Did Patrick's Homework. So let's start with our word meanings. We are having words meaning in our book also. You have to write down that word meaning also. I am having here some extra word meaning. You have to copy down that word meaning also. Clear? Ignoramus. What is ignoramus meaning? An ignorant or uneducated person. Means who will be illiterate and uneducated. That is called ignoramus. Weary. What is the meaning of weary? Feeling or showing tiredness. Who always show that I am too much tired. That is called weary. Wrinkled. Wrinkled. Creased. Covered with lines means there will be curve. Creased means there will be no softness in that thing. That is called wrinkled. Wrinkled. I am having so many wrinkles on my face. I am not having. I am giving you only example. Yes. Wrinkled. Weary. Weary. What is the weary? Feeling dull or unfocused. Feeling dull or unfocused. Elf. What was the elf? I made you understand about the character of elf. Elf, a small imaginary creature. Slyly. This is the very most important word. Slyly. Secretively. Dear student, when your MCQ will come in exam, it can also come. What is the right meaning of slyly, elf, ignoramus, weary, wrinkle, weary, and many other words which is given in your books and notebooks. Yes, so take care about that. This is all about the word meaning that you have to copy down in your notebook. I will send you pics also. Now I will start with my first question. My first question is, what did Patrick think his cat was playing with? What did Patrick think his cat was playing with? Was what it really? Answer. Patrick thought that his cat was playing with a little doll, but in fact a very small sized man and elf. Yesterday I made you understand about that. Yes, forget or remember. Next, our second question is, why did the little man grant Patrick a wish? Patrick had saved the tiny man life from the cat by not handing him back to the cat. So he promised to fulfill one wish to Patrick. I am reading for you again. Why did the little man grant Patrick a wish? लिटिल मैन ने पैट्रिक की विश को क्यों मान लिया था? पैट्रिक हैड सेव द टाइनी मैन लाइफ फ्रॉम द कैट. पैट्रिक ने सेव की थी टाइनिंग मैन की जो लाइफ है वो कैट से सेव की थी बाई नॉट हैंडिंग हिम बैक टू द कैट. उसको दोबारा कैट को ना देकर. सो ही प्रोमिस टू फुलफिल वन विश ऑफ पैट्रिक. इसलिए उसने उसकी एक कोशिश उसकी पैट्रिक की फुलफिल की. क्या फुलफिल किया? प्रॉमिस फुलफिल किया कि आई विल डू ऑल द वर्क.
वॉट वॉज पैट्रिक विश, पैट्रिक्स की विक्स क्या थी, वॉट वॉज पैट्रिक्स विश, क्या इच्छा थी। पैट्रिक हेटेड डूइंग होमवर्क, हिज विश वॉज दैट, हिज विश वॉज दैट, पैट्रिक हेटेड डूइंग होमवर्क, हिज विश वॉज दैट द लिटिल मैन शुड डू ऑल हिज होमवर्क टिल द एंड ऑफ द सेशन। पैट्रिक की विश क्या थी कि जो लिटिल मैन है वो उसका सारा काम सेशन खत्म होने से पहले कर दे, मतलब विद इन 35 days ही हैव टू कम्प्लीट द वर्क ऑफ पैट्रिक। दैट वॉज द विश ऑफ पैट्रिक बिकॉज ही नेवर लाइक टू डू द वर्क, ही हेट वर्क, ही लाइक टू प्ले गेम ओनली, निंटेंडो इज हिज फेवरेट गेम, ही लाइक टू प्ले क्रिकेट, ही लाइक टू प्ले वीडियो गेम, ऑल द टाइम्स ही वॉन्ट टू स्पेंड ओनली ऑन वीडियो गेम्स। नाउ आवर नेक्स्ट क्वेश्चन इज, वॉट इज आवर नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन इज दैट इन वॉट सब्जेक्ट डिड द लिटिल मैन नीड हेल्प टू डू पैट्रिक्स होमवर्क। पैट्रिक्स को हेल्प की नीड किस किस सब्जेक्ट में चाहिए थी। द लिटिल मैन नीडेड पैट्रिक्स हेल्प इन मैथ्स, इंग्लिश एंड हिस्ट्री, इंग्लिश मैथ एंड हिस्ट्री में पैट्रिक की हेल्प चाहिए थी। हाउ डिड पैट्रिक्स हेल्प हिम, पैट्रिक सैट बिसाइड द लिटिल मैन एंड गाइडेड, पैट्रिक उसके पास बैठ गया और गाइड किया। ही ब्रॉट बुक्स फ्रॉम द लाइब्रेरी एंड स्टार्ट टू बुक, ब्रॉट द बुक फ्रॉम लाइब्रेरी एंड रीड आउट टू हूम हिम, और उसके लिए बहुत तेज तेज से रीड करता था। हाउ डिड पैट्रिक हेल्प हिम, पैट्रिक ने उसकी हेल्प कैसी की, कैसे की। पैट्रिक सैट बिसाइड द लिटिल मैन, उसके पास बैठ जाता था। बिसाइड आई मेड यू अंडरस्टैंड इन प्रपोजिशन, इफ यू रिमेंबर बिसाइड, बिसाइड्स आई मेड यू अंडरस्टैंड टू वर्ड्स। बिसाइड का मतलब होता है पास में बैठना, और बिसाइड व्हेन वी विल पुट एस इन द एंड ऑफ बिसाइड दैट बिकम द बिसाइड्स, मींस के अतिरिक्त आई लव पिज्जा बिसाइड द बर्गर, मैं पिज्जा के अतिरिक्त बर्गर भी पसंद करता हूँ। पैट्रिक सैट बिसाइड द लिटिल मैन एंड गाइडेड, ही ब्रॉट बुक्स फ्रॉम द लाइब्रेरी एंड रीड आउट टू हिम, और उसके लिए पढ़ता था। अवर नेक्स्ट क्वेश्चन, हु डू यू थिंक डिड पैट्रिक्स होमवर्क, हु डू यू थिंक तुम्हें क्या लगता है कि पैट्रिक का होमवर्क किसने किया, द लिटिल मैन और पैट्रिक, लिटिल मैन ने किया या पैट्रिक ने खुद किया। गिव रीजन फॉर योर आंसर, अपने आंसर के जवाब दो, रीजन बताकर जवाब दो। पैट्रिक हिमसेल्फ डिड ऑल द होमवर्क, पैट्रिक ने खुद ही सारा काम किया, मतलब ही डिड ऑल हिज होमवर्क हिमसेल्फ ओनली। ही हैड टू हेल्प द एल्फ अगेन एंड अगेन विद गाइडेंस एंड बुक्स, वो बार बार क्या करता था, एल्फ की हेल्प करता था बुक्स के द्वारा और उसको गाइडेंस करता था। बिकॉज एल्फ डोंट नो हाउ टू रीड एंड राइट, ही ऑलवेज सेड, यूज टू से के आई डोंट नो अबाउट द मैथ, इंग्लिश एंड हिस्ट्री, इफ यू विल गो थ्रू द समरी यू कैन अंडरस्टैंड इजली द चैप्टर। वॉट इज, हु इज द राइटर ऑफ द चैप्टर, बेटा रिमेंबर द राइटर्स एंड पोएट ऑफ द पोएम, इट कैन ऑल्सो कम इन योर क्वेश्चन। हु इज द राइटर, राइटर हु इज द राइटर, कौन है राइटर, कार्लो मुरले, कार्लो मुरले इज द राइटर। ठीक है, आई हाईलाइटेड दिस वर्ड ऑल्सो, दैट्स वाई यू कैन अंडरस्टैंड ईजली। सो दिस इज ऑल अबाउट द टूडेज वर्क, आई विल सेंड यू पिक दिस, द वर्ड मीनिंग दिस आई विल सेंड यू टूडे ओनली, सो यू हैव टू डू नोट इट डाउन इन योर नोटबुक। सी एज आई एम राइटिंग, firstly I write down about the chapter 1, honeysuckle, date, who did Patrick's homework, summary of the chapter, then I start to write the summary of the chapter for you. This is all about the summary of the chapter. See, I already send you pic yesterday. See, after watching the videos, please student don't forget to like, comment,
एंड सब्सक्राइब माई चैनल. इफ़ यू आर न्यू माई चैनल प्लीज़ सब्सक्राइब माई चैनल. कीप ऑन वॉचिंग माई वीडियोज टिल द एंड एंड कॉपी डाउन दिस वर्क एंड शो मी इन द ग्रुप. ओके बेटा, दिस इज द वर्ड्स मीनिंग, ऑल अबाउट द वर्ड मीनिंग. यू हैव टू डू लाइक दैट. यस, नाउ आवर चैप्टर हैज फिनिश एंड आई हैव गिवन यू वन होमवर्क यस्टरडे. रीड द बुक. हैव यू रीड? प्लीज राइट यस और नो इन द आंसर. यस, आई वॉन्ट टू चेक हाउ मैनी स्टूडेंट्स आर लीनियंट, हाउ मैनी स्टूडेंट्स आर सीरियस टूवर्ड्स हिज वर्क. तो सो प्लीज गिव द आंसर रिप्लाई. यस, आई होप यू आर डूइंग वेल एंड यू विल गिव मी रिप्लाई सून. यस, थैंक यू, हैव अ नाइस डे.